दिनांक 24 जून को प्रातः फायर सर्विस द्वारा पुलिस लाइन में स्थित बहुमंजिला भवन में आग लगने की काल्पनिक स्थिति से निपटने के संबंध में मॉक ड्रिल आयोजित की गई। इसमें रिस्पांस टाइम न्यूनतम रखते हुए बचाव कार्य किए गए तथा वहां उपस्थित जनमानस को आग से बचाव हेतु व्यवहारिक प्रशिक्षण भी प्रदान किया गया। इस दौरान विभाग की तत्परता तथा फायर उपकरणों की क्रियाशीलता की भी जांच की गई तथा लोगों को जागरूक किया गया कि यदि कोई ऐसी आपात स्थिति पैदा होती है तो उनके द्वारा क्या कार्रवाई की जानी चाहिए। भविष्य में भी इस तरह के प्रशिक्षण कार्यक्रम और मॉक ड्रिल के कार्यक्रम जारी रहें।